अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ओ भाई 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 तुम्हारी माँ का क्या हो रहा है इधर? भाई वाले घर में से बहुत अजीब गरीब भूतों की आवाज आ रही है भाई, हम डर गए इसलिए हम भाग के आपको बुलाने आए। भाई चलो ना जल्दी। मेरी भी फट रही है। भाई आप बड़े, आपकी क्यों पट रही है भाई? बड़े भाई दिख के गया। किधर? या चलो चलो चलो। भाई ये वाला घर है भाई, भाई ये वाला बहुत